हेलो दोस्तों, जब हमें खांसी जुकाम वगैरह होते हैं तो हम किसी भी मेडिकल स्टोर से टेबलेट या सिरप ले लेते हैं। लेकिन बात जब बच्चों की हो तो हम बहुत ज़्यादा उलझन में रहते हैं। तो आज इसका भी समाधान मैं लेकर आ गया हूँ। अगर आपके बच्चे की उम्र 4-5 से लेकर 10-12 साल तक है तो आप मैकबेरी जूनियर नाम की एक सिरप जो कि किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी, आप दे सकते हैं। इस सिरप से बच्चे की खांसी, म्यूकस, नाक बहना, स्नीजिंग, इचिंग, आंखों में पानी आना वगैरह वगैरह में आराम मिलेगा। थैंक यू।